दोस्तों अगर आप भी मिर्ज़ापुर देखना चाहते हो, मिर्ज़ापुर का जो सीज़न 2 आया है वो, और आप उसे डाउनलोड कर लिए हो। डाउनलोड करने के बाद वीडियो तो प्ले हो रहा है लेकिन उसमें साउंड नहीं आ रहा होगा। ये प्रॉब्लम मेरे साथ भी हुआ था, सो मैंने सोचा कि आप सबके लिए एक वीडियो ही बना दूँ। तो अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम है कि आपको साउंड नहीं आता या फिर साउंड ठीक से नहीं आता या पूरी तरीके से नहीं आता, तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में। मैं आज आपको बताऊँगा कि उस प्रॉब्लम को कैसे दूर करें, और दोस्तों आपको 100% सही जानकारी दिया जाएगा। बस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको MX प्लेयर को डिलीट कर लेना है, ठीक है। आपके फ़ोन में जो पहले से MX प्लेयर है आप उसको डिलीट कर दें। डिलीट करने के बाद दोस्तों मेरे डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, आप वहां से MX प्लेयर को डाउनलोड कर लें। और डाउनलोड करके आप उसे ओपन ना करें, डाउनलोड करके बस उसे छोड़ दें। अभी मैं जो आपको वीडियो में बताऊंगा आप पहले वो करें, फिर आप MX प्लेयर को ओपन करना। तो दोस्तों जब MX प्लेयर डाउनलोड हो जाए उसके बाद मेरे डिस्क्रिप्शन में आना और आपको एक और लिंक मिलेगा MX प्लेयर कस्टम कोडेक का, आप वहाँ से क्लिक कीजिएगा तो आपको ऐसा पेज मिलेगा। तो आपको एकदम नीचे चले जाना है और नीचे जाइएगा। बट दोस्तों जिसको सर्किल किया हुआ है आपको वो डाउनलोड नहीं करना है, उसके नीचे वाले को आपको डाउनलोड करना है। वो मेरे से गलती से हो गया था। आप उसके नीचे वाला mxaio.zip को डाउनलोड कर लें। तो दोस्तों अब आपको ओपन करना है अपना MX प्लेयर और आपको राइट साइड में 3 डॉट दिखेगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके पास कुछ ऐसा दिखेगा, तो आप यहाँ से डिकोडर पे क्लिक कर लें। जब आप डिकोडर पे क्लिक करिएगा तो आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। तो आपको क्या करना है, सीधा स्लाइड अप कर देना है। स्लाइड अप करते हुए जाना है और आपको लास्ट में, एकदम लास्ट में आपको एक ऑप्शन दिखेगा कस्टम कोडेक का। दोस्तों सबसे लास्ट में आपको कस्टम कोडेक पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेयर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों अगर आपको डायरेक्ट MXIO जिप का फाइल नहीं मिलता है तो आपको फोल्डर पे क्लिक करके अपने फ़ोन के डाउनलोड फोल्डर में जाके आपको ये मिल जाएगा। तो दोस्तों आज मैं आपको लाइक करने के लिए बिल्कुल भी नहीं बोलूँगा। आज मैं आपको आपके ईमानदारी पे छोड़ता हूँ। अगर आपके वीडियो में ऑडियो का ऑप्शन आता है, आपकी वीडियो में अगर वॉइस वापस आ जाती है, तो आप मेरे वीडियो को ज़रूर से लाइक करना और कमेंट करके ज़रूर से बताना। तो दोस्तों जैसे ही आप अपने MX प्लेयर को रीस्टार्ट करोगे तो आपके MX प्लेयर के वीडियोज़ में साउंड वापस आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। सबसे पहले दोस्तों आपको करना ये है, अपने MX प्लेयर को डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद आपको आना है मेरे डिस्क्रिप्शन में और आपको वहाँ पे डाउनलोड MX प्लेयर का ऑप्शन दिख रहा होगा, वहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, बस उसे वैसे ही रखना है, उसे ओपन नहीं करना है। ओपन मत कीजिएगा, बस डाउनलोड करके छोड़ दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपको वापस से आना है मेरे डिस्क्रिप्शन में और आपको एक लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेयर दिखेगा। तो आपको स्लाइड करके पूरे नीचे चले जाना है दोस्तों, एकदम नीचे चले जाना है आपको, और फिर आपको कुछ ऐसा दिखेगा।